फंसता जा रहा हूँ, दुनिया के दलदल में धंसता जा रहा हूँ। दबा के रखूँ गम, बता कितने दिल में है, आंखों में आंसू और हंसता जा रहा हूँ। मैं चाहता तो था तुझे सब कुछ बता दूं, लगा के गले सारे गम में भुला दूं। तेरी आंखों में आंसू बातें नहीं, मुझे बेहतर लगा के मैं खुद को सुला दूं। तू रह लेना मेरे जाने के बाद, ज्यादा न रोना मर जाने के बाद। हंस हंस के करना विदा मुझको दुनिया से, फोटो तो लेना जनाजे के साथ। दिखाने थे साथ अजूबे जहाँ के, दिखा भी न पाया बता भी न पाया। पता नहीं थी तुझको मैं बातें बहुत सी, मैं किस्मत का मारा बता भी न पाया। सजा भी न पाया मैं दुनिया तेरी, तेरी राहों से कांटे हटा भी न पाया। लिखा था एक खत बस तेरे लिए, तुझे पास बिठा के सुना भी न पाया।